फ्रिज रे अटा चकटा रखी देउछंती कि 5 दिन जाए एही अटा चकटा व्यवहार करूछंती कि होई जानतु सावधान। एमिति करुथिले रोग को आपण निमंत्रण करूछंती। दर्शक बंधु, कथाटी सुनिबाकू अजब लागुथिले भी कथाटी एकदम सत। प्रतिदिन केते अटा चकटिबे भाबी एका संगे अटा चकटी फ्रिज रे रखी देउछंती कि तेबे जानि रखंतु एहा आपणक देह पई क्षतिकारक होई पारे। आसंतु एही वीडियो रु जानिबा फ्रिज रे अटा चकटा रखिबा काहेकि सुरक्षित नुहे। जेतेबेले आपण अटा चकटा बा रुटी गुडी को फ्रिज रे रखंती, आर्द्रता पाई बैक्टेरिया एवं फंगस एथिरे वृद्धि पांती। विशेष करी जदि रुटी गुडी को किछि दिन पई रखुछंती तेबे साल्मोनेला एवं ई कोलाई भली बैक्टेरिया विकसित होई पारे। एगुड़िक पेट जंत्रणा, बांती, डायरिया एवं खाद्य विषाक्तता भली स्वास्थ्य समस्या सृष्टि करिपारे। विशेषज्ञों मतरे रुटी को फ्रिज रे सर्वाधिक दिने बा 2 दिन रखि पारिबे, ताठारु अधिक दिन रखिबा उचित नुह। फ्रिज रे अटा चकटा भी बेसी दिन रखंतु नाही। सेहिपरि फ्रिज रु बाहर करा जाइथिबा रुटी गुडी को बारंबार गरम करिबा मध्य क्षतिकारक। पुणी गरम करिबा द्वारा बैक्टेरिया द्रुत गति रे वृद्धि पाई पारे एवं पेट संक्रमणर आशंका वृद्धि पाई थाए। तेणु फ्रिज रे बहुत दिन जाए अटा चकटा बा रुटी तैयारी करी रखंतु नाही। एहा आपणक स्वास्थ्य को बिगाड़ी देई पारे। ब्यूरो रिपोर्ट, संबाद डिजिटल।